बड़ी उम्मीद से सपना ने लॉटरी का टिकट खरीदा। गोलू बोला, ऐसे ही किसी को लॉटरी नहीं लगती, किस्मत में होनी चाहिए। दूसरे दिन सपना ने न्यूज़पेपर देखा। पेपर के अंक और लॉटरी के अंक मैच हो रहे थे। सपना को लॉटरी लग गई। सपना अमीर हो गई। लॉटरी के पैसों से सपना ने नया घर लिया, कपड़े खरीदे, हीरे जेवरात खरीदे। गोलू सपना से मिलने आया। सपना के वॉचमैन ने उसे गेट पर ही रोका और सपना ने उसे पहचानने से मना कर दिया। गोलू निराश होकर वापस जाने लगा। तभी सपना ने आवाज दी और कहा, क्या पगले, अब मजाक भी नहीं कर सकते क्या? दोनों जोर जोर से हंसने लगे। ऐसे ही मजेदार वीडियो देखने के लिए हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करो।